हेलो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं एक एम्पलीफायर के बारे में। इसकी आज अनबॉक्सिंग और साउंड टेस्टिंग करने वाले हैं, तो वीडियो में बने रहिएगा दोस्तों। और फ्रेंड्स, मैंने ये ऑफलाइन मार्केट से परचेज किया है, तो फ्रेंड्स ये काफ़ी सस्ती पड़ी है मेरे। अगर आप ये ऑनलाइन ख़रीदेंगे तो ये बहुत महंगा पड़ जाएगा दोस्तों। और फ्रेंड्स, इसके अंदर एक रिमोट मिला है और अब इसको निकाल ले रहे हैं बॉक्स में से। तो दोस्तों, इसके साथ मुझे बॉक्स में कुछ नहीं मिला, बस ये एम्पलीफायर और रिमोट के अलावा इसका मैनुअल बुक नहीं मिली है। और फ्रेंड्स, इसकी साउंड क्वालिटी काफ़ी अच्छी है। तो दोस्तों, इसको आप ख़रीदना चाहें तो ख़रीद सकते हैं और लोकल मार्केट से। तो इसकी प्राइस है 1300 रुपये ओनली। और फ्रेंड्स, इसके अंदर स्पीकर के कनेक्टर दिए गए हैं लेफ़्ट राइट। और फ्रेंड्स, इसके अंदर 4 ट्रांजिस्टर दिए गए हैं 3055 के। और इसके अंदर ऑक्स के कनेक्टर दिए गए हैं। और फ्रंट की बात करें तो इसके अंदर एक वॉल्यूम दिया गया है एक बड़ा, जो कि मेन कंट्रोल है। इसके अंदर बेस, ट्रेवल और बैलेंस का वॉल्यूम दिए गए हैं। और ये ब्लूटूथ पैनल है दोस्तों, इसको ब्लूटूथ से कनेक्ट कर चला सकते हैं। इसके अंदर माइक का सॉकेट है और इसके अंदर माइक, USB वगैरह के स्विच वगैरह दिए गए हैं दोस्तों। और इसके अंदर मेन स्विच है ऑन ऑफ करने के लिए। तो चलते हैं साउंड टेस्ट करते हैं दोस्तों। वीडियो को अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें।